हेलो हाय एवरीवन, गुड आफ्टरनून टू यू ऑल एंड वेलकम टू दिस लाइव सेशन ऑफ इंग्लिश ग्रामर. सो माय मेन मोटिव ऑफ दिस लाइव सेशन इज टू टीच यू व्हाट आर सिंपल सेंटेंसेस एंड हाउ टू यूज़ दोज सेंटेंसेस. माय नेम इज़ अमन कुमार एंड आई एम वर्किंग एज अ आइल्स ट्रेनर, एज अ सीनियर आइल्स ट्रेनर एट राइट डायरेक्शंस ओवरसीज. टॉकिंग अबाउट राइट डायरेक्शंस, दिस इज़ वन ऑफ द लीडिंग ओवरसीज एजुकेशन ग्रुप्स founded by Mr. Vinay Mittal in 2006. This is the grammar syllabus that I'll be covering in my coming grammar sessions. You can see, so I'll be covering 10 sentences, parts of speech. You can see here noun, pronoun, adjective, adverb, and tense, modals, causative verbs, passive voice, and there are some special cases which I will cover. So this will be helpful in your IELTS classes. Okay, so now first one sentence, as you can see, so I am going to cover simple sentences. This is the part of simple sentences. Okay, so this is the simple sentences are the part of your sentences. So we have four types of sentences. You can see first one is your simple sentence, second one is your compound sentence, and the third one complex sentence, the fourth one compound complex sentence. But now I am going to cover simple sentence. Okay, so what are simple sentences? Simple sentences are those, you can see on the screen, simple sentences are those in which either there is no action at all, or even if there is any action, subject doesn't perform that action. Which means, if I talk about, like अगर मैं इसको हिंदी में बताऊँ, इसमें कोई क्रिया होती ही नहीं है. क्रिया मतलब कोई एक्शन वहाँ पर होता ही नहीं है. अगर होता है तो सब्जेक्ट will not perform that action, subject वो action perform नहीं करेगा. So ये आपके होते हैं simple sentence. इसमें हम possession की बात कर सकते हैं, इसमें हम कोई भी किसी की बारे में बात कर सकते हैं कि उसमें कोई action नहीं होगा बस. Okay, so now, yeah, so these are the type of sentences. So there are three types: simple present, simple past, and simple future. First move to simple present. In simple present there are two categories, first one category 1 and category 2. So first I will cover category 1. You know what, we use these helping verbs, SMR. Hum ye SMR helping verb use karte isme, and aap ye hindi mein dekh sakte ho, jinko like those who are not able to get it in English, so you can just see we have these phonic sound. Hindi mein last mein ye phonic sound aati hai, in vakyo ke ant mein hai, हैं, हो, हूँ. मैं कहूँ कि मेरा नाम अमन है, मैं राम हूँ, यहाँ पे हूँ आ जाएगा. सो ये लास्ट में आपकी फोनिक साउंड रहेगी इसमें, ठीक है. सो नाउ यू कैन सी व्हेन वी हैव टू यूज़ दिस इज हेल्पिंग वर्ब. हम कब यूज़ करते हैं? व्हेन वी हैव थर्ड पर्सन सिंगुलर लाइक ही, शी और इट, name and any singular subject. So with these subjects we use is helping verb, and with these we have only one subject for this. So आपको पता ही कि जो am helping verb लगती है वो सिर्फ I के साथ लगती है. Okay, so we will be using I with, am with I subject. Now next one, so we use these subjects that time when we have to use our helping verb. We, you, they, plural, you know that. Okay, so now move to some examples. You can see this is a book. यह है एक किताब. इसमें कोई एक्शन नहीं है. अब यहाँ पे आई एम टॉकिंग अबाउट एनी पर्टिकुलर बुक, कि यह एक किताब है. इसमें कोई एक्शन नहीं हो रहा है. जब अब मैंने बताया था आपको कि सिंपल सेंटेंसेज आपके वो होते हैं जिसमें कोई एक्शन होता ही नहीं है, तो इसमें कोई एक्शन नहीं है. दिस इज़ अ बुक. नेक्स्ट वन इज राम इज़ अ गुड बॉय. राम एक अच्छा लड़का है. अगैन देर इज नो एक्शन. सो ही इज़ हिज फ्रेंड. वो उसका दोस्त है. ही इज़ हिज फ्रेंड. वो उसका दोस्त है. सो आई एम टॉकिंग अबाउट लाइक ही इज़ हिज फ्रेंड. वो उसका दोस्त है. वो इसमें कोई एक्शन नहीं है. ओके, सो आई एम टॉलर देन यू. मैं आपसे लंबा हूँ. अगैन कोई एक्शन नहीं इसमें. जिनमें कोई एक्शन होता ही नहीं है तो वो हम यूज़ करते हैं, उसमें इज़मार यूज़ करते हैं. तो प्रेजेंट में वो यूज़ इज़मार. ओके, नेक्स्ट वन आई एम हेयर बिकॉज ऑफ यू. मैं यहाँ हूँ आपकी वजह से. आई एम हेयर. नेक्स्ट वन दे आर विद माई फ्रेंड. वो मेरे दोस्त के साथ हैं. दे आर विद माई फ्रेंड.
अगेन कोई एक्शन नहीं यहाँ पे, वो मेरे दोस्त के साथ हैं, कोई काम नहीं कर रहे हैं। आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट एनी एक्शन, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट एनी वर्ब, मैं सिर्फ उनके बारे में बता रहा हूँ कि वो मेरे दोस्त के साथ हैं, वहाँ पे कोई एक्शन नहीं है। नेक्स्ट, अगेन नेक्स्ट एग्जाम्पल, वी आर कॉन्फिडेंट, हम कॉन्फिडेंट हैं, हम कॉन्फिडेंट हैं, कोई इसमें एक्शन नहीं है। मैं बस इसमें बता रहा हूँ कि हम लोग जो बता रहे हैं यहाँ पे इस एग्जाम्पल में कि हम कॉन्फिडेंट हैं, कोई एक्शन नहीं है इसमें, ठीक है। नेक्स्ट वन इज़ शी इज़ एन इंटेलिजेंट गर्ल, अगैन देर इज़ नो एक्शन, आई एम जस्ट टॉकिंग अबाउट दैट गर्ल, लाइक दैट गर्ल इज़ एन इंटेलिजेंट गर्ल, सो इसमें कोई एक्शन नहीं है। ओके, सो दीज आर दी अफर्मेटिव सेंटेंसेज, जिन्हें कहते हैं जो नेगेटिव नहीं होते, जो आपके पॉजिटिव सेंटेंसेज होते हैं, सो दीज आर योर अफर्मेटिव सेंटेंसेज। नेक्स्ट वन, दीज आर योर नेगेटिव सेंटेंसेज, सो दिस इज़ नॉट अ बुक, ये किताब नहीं है, यह है किताब नहीं है, अगैन नेगेटिव सेंटेंस, यू नीड टू यूज़ नॉट ओवर देयर। राम इज़ नॉट अ गुड बॉय, ही इज़ नॉट हिज फ्रेंड, वो उसका दोस्त नहीं है, नॉट, यू नीड टू यूज़ नॉट, और नॉट होगा कब, कहाँ पे यूज़ होगा, यू नीड टू यूज़ इज एम आर नॉट फॉर्म ओवर देयर, इज एम आर नॉट। ओके, नेक्स्ट वन, आई एम नॉट हेयर बिकॉज ऑफ यू, बिकॉज ऑफ हिम, उसकी वजह से नहीं हूँ यहाँ पर मैं, आई एम नॉट हेयर। अगेन नेक्स्ट, दे आर नॉट विद माई फ्रेंड, वो मेरे दोस्त के साथ नहीं है, सिर्फ नॉट लगाना है आपने यहाँ पे और कुछ नहीं करना है। वी आर नॉट कॉन्फिडेंट, हम कॉन्फिडेंट नहीं हैं, अगैन देर इज़ नो एक्शन। शी इज़ नॉट एन इंटेलिजेंट गर्ल, वो एक इंटेलिजेंट गर्ल नहीं है, देर इज़ नो एक्शन। ओके, सो नेक्स्ट वन, सो इन दीज एग्जाम्पल, इन दीज नेगेटिव एग्जाम्पल, यू नीड टू यूज़ और यू नीड टू अप्लाई दैट नॉट। ओके, नेक्स्ट वन, योर इंटरोगेटिव सेंटेंस, सो वॉट वी डू इन इंटरोगेटिव सेंटेंसेज, सो वी नीड टू यूज़ दोज हेल्पिंग वर्ब इज एम आर इन द स्टार्टिंग ऑफ द सेंटेंस। जिसे हिंदी में जो कहते हैं कि हिंदी की स्टार्टिंग में अगर क्या फोनिक साउंड आ रही है वहाँ पे, क्या हम यूज़ कर रहे हैं, दैट टाइम वी यूज़ इज एम आर इन द स्टार्टिंग ऑफ द सेंटेंस। क्या यह एक बुक है, इज़ दिस अ बुक, यू कैन सी इज़ दिस अ बुक, क्या यह एक बुक है, तो इसमें क्या एक साउंड आ रही है यहाँ पे हिंदी में, तो उसके लिए हम इज एम आर यूज़ करेंगे स्टार्टिंग में। फॉर दिस एग्जाम्पल, सो विल बी यूजिंग इज, सो इज़ राम अ गुड बॉय, क्या राम एक अच्छा लड़का है, तो यहाँ पे इज़ आपको यूज़ करना होगा स्टार्टिंग में, क्योंकि राम किसी नेम के साथ में हम इज़ यूज़ करते हैं। नेक्स्ट वन, इज़ ही हिज़ फ्रेंड, क्या वह उसका दोस्त है, सो क्या ही के साथ में आपको इज़ यूज़ करना होगा। नाउ अगेन एम, सो एम आई हेयर बिकॉज ऑफ हिम, क्या मैं यहाँ उसकी वजह से हूँ, एम आई हेयर, यू नीड टू यूज़ एम हेयर बिकॉज यू आर यूजिंग आई सब्जेक्ट। ओके, सो आर दे विद माई फ्रेंड, क्या वो मेरे दोस्त के साथ हैं, अगैन आई विल बी यूजिंग आर, अगर मेरे साथ में वहाँ पे दे सब्जेक्ट लिखा हुआ है। ओके, आर वी कॉन्फिडेंट, क्या हम कॉन्फिडेंट हैं, क्या हम कॉन्फिडेंट हैं, सो आई बी यूजिंग आर, वी आर। ओके, सो हम यूज़ करते हैं इज एम आर इन दी स्टार्टिंग ऑफ द सेंटेंस। नेक्स्ट, इज शी एन इंटेलिजेंट गर्ल, ये सेम वही एग्जाम्पल्स हैं, बट यू नीड टू मेक दीज सेंटेंसेज, यू नीड टू कन्वर्ट दीज सेंटेंसेज इन टू इंटरोगेटिव सेंटेंसेज। ओके, नेक्स्ट वन, वी हैव डब्ल्यूएच फैमिली, और यू कैन से डबल इंटरोगेटिव, सो इन आर डब्ल्यू एच फैमिली वी ऑलवेज यूज इज एम आर, वी ऑलवेज यूज हेल्पिंग वर्ब, इन कम्प्लीट इंग्लिश वी यूज हेल्पिंग वर्ब जस्ट आफ्टर दैट डब्ल्यू एच फैमिली, हमेशा उस डब्ल्यू एच फैमिली के बाद में। डब्ल्यू एच फैमिली में क्या होगा, वैन, वाई, वेयर, वट टाइम, हुज, हुम, ये सारे आपके डब्ल्यू एच फैमिली होते हैं, और डब्ल्यू एच फैमिली के बाद हमेशा हेल्पिंग वर्ब लगती है। जस्ट डू रिमेंबर वन थिंग, वी ऑलवेज यूज हेल्पिंग वर्ब आफ्टर डब्ल्यू एच फैमिली। सो यहाँ क्या है, आप देख सकते हो, विच इज़ दिस बुक, यह कौन सी किताब है, विच इज़, सो इज़ योर हेल्पिंग वर्ब, एंड डब्ल्यू एच फैमिली, विच इज़ योर डब्ल्यू एच फैमिली मेम्बर। वाई इज़ राम अ गुड बॉय, राम एक अच्छा लड़का क्यों है, यहाँ पे आपको यूज़ करना है वाई। ओके, वाई इज़ राम, ओके, इज़ यूज़ करना है। हाउ इज़ ही हिज फ्रेंड, वह उनका, वह उसका दोस्त कैसे है, हाउ इज़ ही, सो यू नीड टू यूज़ इज़ ओवर देयर। नेक्स्ट वन, वाई एम आई हीयर बिकॉज ऑफ हिम, मैं यहाँ क्यों हूँ उसकी वजह से, वाई एम आई हीयर, हीयर, ओके, सो यू नीड टू यूज़ वाई एन एम। वाई आर दे विद माई फ्रेंड, वो मेरे दोस्त के साथ क्यों है, यू कैन नॉट यूज़ दिस आर आफ्टर योर सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद नहीं यूज़ करते इसमें, सो यू नीड टू यूज़ जस्ट आफ्टर योर हेल्पिंग, सॉरी, जस्ट आफ्टर योर डब्ल्यू एच फैमिली। सो वाई आर दे विद माई फ्रेंड, वो मेरे दोस्त के साथ क्यों है। नेक्स्ट वन, हाउ आर वी कॉन्फिडेंट, हम कैसे कॉन्फिडेंट हैं, अगैन यू नीड टू यूज़ डब्ल्यू एच फैमिली एंड हेल्पिंग वर्ब। हाउ इज़ शी एन इंटेलिजेंट गर्ल, सो वो कैसे है एक इंटेलिजेंट गर्ल, सो अगैन देर इज़ नो एक्शन। सो दीज ऑल आर योर डबल इंटरोगेटिव सेंटेंसेज। ओके,
Now move to the second type, second category of simple present sentences. So we use, you can just see, we use has a. We always talk about the possession. हम इसमें possession की बात करते हैं. Possession means अधिकार, किसी चीज़ पे अपना या कोई कोई व्यक्ति अधिकार शो कर रहे हैं, possession की बात कर रहा है. That term we use has a over there. Okay, and you can see this is the phonic sound we usually have in our sentences, in Hindi sentences. आपके पास में कुछ है, you can see पास है, मेरे पास मोबाइल फ़ोन है, पास में है. I'm talking about the possession of that thing. Okay. Or if I'm talking about my brothers, like मेरे पास मेरे दो भाई हैं, मेरी दो बहन हैं, so I'll be using has have over there. Okay. भाई, बहन, दोस्त आदि का प्रयोग होता है. You can just see this one. So we use has with these subjects. You can see he, she, it, name, singular. With these subjects, we always use this helping verb has. And with these subjects, we use have helping verb. I, we, you, they, and plural. Okay, so we with these subjects we'll be using have helping verb. Now move to some examples. Now you can see these are the affirmative examples. Affirmative means कि आपके positive sentences हैं. Okay, Ram has a mobile phone. Now I am talking. Ram is not performing. Ram is not doing any action. I am talking about or Ram is talking about his possession. वो उसकी possession की बात कर रहा है. Ram has a mobile phone. So he is talking about his possession and he has that possession. Of his, he has that possession of his mobile phone. So Ram has a mobile phone. We have our grammar class at this time. So hamari grammar class hai is samay. So we have. Okay. Next one. I have a laptop. I have a laptop. Okay. So I'll be using this have with this subject. I subject. Child has many toys. Bacche ke paas kafi khilone hain. Bahut sare khilone hain. My hometown has many sports facilities. So most of the students use or talk about their hometown. At that time they use my hometown has. वो ऐसे जब बताते होते हैं कि like my hometown has such kind of facilities or these facilities over there. So you can just use this one. So my hometown has. You'll be using has helping over there. My school has a big playground. You can also use अगर आप बात करो कि we have a big playground in our school or I have many sports facilities in my hometown. Either you can use or make this sentence. I have many sports facilities in my hometown. But at that time, I'll be using I and have. Next one. He has nothing. He has nothing. उसके पास कुछ नहीं है. Although this is a negative sentence, yet you'll be using. इसमें we I am talking about मतलब उसके पास में कुछ कुछ भी नहीं है. आई एम टॉकिंग अबाउट द पोजेशन कि किसी भी चीज़ का पोजेशन नहीं है, कुछ भी नहीं है उसके पास में. सो आई बी यूजिंग ही हैज़. आई हैव नथिंग, मेरे पास कुछ नहीं है. सो ही हैज़ नथिंग. नेक्स्ट वन. नाउ सो इन आर नेगेटिव सेंटेंसेज वी यूज डजंट एंड डोंट. ओके, सो वी यूज डजंट हैव एंड डोंट हैव एंड डजंट हैव. बोथ आर यूज विद दीज सब्जेक्ट्स, ही शी इट नेम सिंगुलर. सो इन सभी सब्जेक्ट्स के साथ में हम यूज़ करते हैं डजंट हैव एंड विद दीज सब्जेक्ट्स. You can see I, we, you, they and plural. With these subjects, we use don't have. इसमें बात क्या होती है, इसमें बात हम ये कहते हैं कि मेरे पास में कुछ नहीं है. आई एम टॉकिंग अबाउट एनी पोजेशन कि मैं किसी अधिकार की बात कर रहा हूँ और वो मेरे पास में नहीं है. आई एम नॉट हैविंग, इधर यू कैन यूज़ आई एम नॉट हैविंग और यू कैन यूज़ आई डोंट हैव. ठीक है, सो आई डोंट हैव और वी डोंट हैव. दीज आर सम एग्जाम्पल्स ऑफ नेगेटिव सेंटेंसेज. ओके, सो आप देख सकते हो Ram doesn't have a mobile phone. Ram ke paas mobile phone nahi hai. Now Ram is talking about his possession, which he's not having. Matlab uske paas mein nahi hai wo. So Ram doesn't have a mobile phone. Ram ke paas mobile nahi hai. We don't have our grammar class at this time. Is samay hamari grammar class nahi hai. So you'll be using don't have over there. I don't have a laptop. Mere paas ek laptop nahi hai. Child doesn't have. So child एक singular आपका noun, एक singular subject बनता है. So with child we use doesn't. So एक है singular हुआ, so we'll be using doesn't है. So child doesn't have many toys. बच्चे के पास काफ़ी खिलौने नहीं हैं, बहुत सारे खिलौने नहीं हैं. My hometown doesn't have many sports facilities or I don't have many sports facilities in my hometown. You can use this sentence also. You can, okay. Next one, my school doesn't have a big playground. मेरे school में एक बड़ा प्लेग्राउंड नहीं है. माई स्कूल डजंट हैव. ओके, नेक्स्ट वन, वी डोंट हैव अ बिग प्लेग्राउंड इन आवर स्कूल. वी डोंट हैव और यू कैन सी
यहाँ पे मैंने आर स्कूल बाद में यूज़ किया. नाउ आई एम टॉकिंग अबाउट दिस. इफ़ आई नीड टू यूज़, आई डोंट हैव अ बिग प्ले ग्राउंड इन माई स्कूल, आई बी यूजिंग दिस वन. सो और वी डोंट हैव. सो दीज आर दिस टू सेंटेंस यू कैन यूज़. ही हैज़ नथिंग, उसके पास कुछ नहीं है. और यू कैन यूज़ ही डजेंट हैव एनी थिंग, उसके पास कुछ नहीं है. सो बोथ दिस सेंटेंस हैज द सेम मीनिंग. आई थिंक यू हैव गॉट इट. नाउ मूव टू नेक्स्ट वन. अगैन इंटरोगेटिव सेंटेंस. डज राम हैव अ मोबाइल फोन? यू कैन सी योर फर्स्ट एग्जाम्पल. डज राम हैव अ मोबाइल फोन? क्या राम के पास एक मोबाइल फोन है? हम अब पूछ रहे हैं ये चीज़, ठीक है. सो वी नीड टू यूज हेल्पिंग वर्ब इन द स्टार्टिंग ऑफ दिस सेंटेंस. हेल्पिंग वर्ब यहाँ पे क्या है? डू डज. सो विल बी यूजिंग दोज हेल्पिंग वर्ब इन द स्टार्टिंग ऑफ दिस सेंटेंस. सो डू डज आएगा आपके स्टार्टिंग में. नेक्स्ट वन, डू वी हैव आर ग्रामर क्लास एट दिस टाइम? क्या हमारी ग्रामर क्लास है इस समय? इस टाइम है हमारे पास ग्रामर क्लास. सो डू वी हैव, नाउ वी आर आस्किंग. डू आई हैव अ लैपटॉप? क्या मेरे पास एक लैपटॉप है? डू आई हैव. डज चाइल्ड हैव मैनी टॉयज? यू कैन सी हियर, इफ आई हैव टू यूज़, अगर मैं यहाँ पे यूज़ करता हूँ चाइल्ड हैज़ मैनी टॉयज, चाइल्ड हैज़, देन आई बी यूजिंग हैज़ हेल्पिंग वर्ब विद चाइल्ड सब्जेक्ट. ओके, बट नाउ आई एम यूजिंग दिस डू डज इन दिस स्टार्टिंग. सो विद डू डज यू विल हैव टू यूज हैव ओनली, वेदर इट्स योर सिंगुलर सब्जेक्ट और योर प्लूरल सब्जेक्ट. सो यू विल बी यूजिंग हैव ओनली ओवर देयर. सो डज चाइल्ड हैव मैनी टॉयज? और इफ इट्स अ पॉजिटिव सेंटेंस और अफर्मेटिव सेंटेंस, चाइल्ड हैज़ मैनी टॉयज, हैज़ लगेगा उस समय. सो नेक्स्ट वन, डज माई होम टाउन हैव मैनी स्पोर्ट्स फैसिलिटीज? क्या मेरे होम टाउन में बहुत सारी स्पोर्ट्स फैसिलिटीज़ हैं? क्या अब ये क्या लगा है? तो क्या स्टार्टिंग में, क्या हिंदी में स्टार्टिंग में है, सो इंग्लिश में आपको डू डज आ गया आएगा. ओके, और आई कैन यूज डू आई हैव मैनी स्पोर्ट्स फैसिलिटीज इन माई होम टाउन. ओके, नेक्स्ट वन, डज माई होम, सॉरी, डज माई स्कूल हैव अ बिग प्ले ग्राउंड? क्या मेरे स्कूल में एक बहुत बड़ा ग्राउंड है? डज, बिकॉज माई स्कूल इज अ सिंगुलर सब्जेक्ट. ओके, डू वी हैव अ बिग प्ले ग्राउंड इन आर स्कूल? अगैन यू नीड टू यूज डू एंड हैव. ओके, डज ही हैव नथिंग? येस, सो यूल बी यूजिंग दिस हैव विद दिस सब्जेक्ट. डज ही हैव नथिंग? बट मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स मेक अ मिस्टेक ओवर हियर, दे यूज हैज. डज ही हैज नथिंग, तो वो गलत हो जाता है. इफ यू आर यूजिंग डू एंड डज इन योर सेंटेंस, देन यू विल बी यूजिंग हैव ओनली. सो जस्ट डू रिमेंबर दिस रूल ओवर देयर. डज ही हैव एनी थिंग? क्या उसके पास में कुछ है? डज ही हैव एनी थिंग? और यू कैन जस्ट यूज डजेंट ही? डजेंट ही हैव एनी थिंग? क्या उसके पास कुछ नहीं है? डजेंट ही. सो दैट विल बी यूजिंग डजेंट ही. नाउ मूव टू डबल इंटरोगेटिव और डबल एच फैमिली. वाई डज राम हैव मोबाइल फोन? राम के पास मोबाइल फोन क्यों है? वाई डज राम? ओके, सो नाउ यू आर यूजिंग दिस डबल एच फैमिली, एंड आफ्टर डबल एच फैमिली यू विल बी यूजिंग हेल्पिंग वर्ब डू डज. सो इन प्रेजेंट, सिंपल प्रेजेंट, वी यूज डू डज हेल्पिंग वर्ब. ओके, सो वट टाइम डू वी हैव आर ग्रामर क्लास? किस समय है? कितने बजे भी आप बोल सकते हो इसको, कितने बजे है और किस समय है. वट टाइम और एट वट टाइम, बोथ यू कैन यूज. वट टाइम डू वी हैव आर ग्रामर क्लास? नेक्स्ट वन, वाई डोंट आई हैव अ लैपटॉप? मेरे पास लैपटॉप क्यों नहीं है? वाई डोंट? सो अगैन यू विल बी यूज, इसमें नेगेटिव है. सो इन नेगेटिव सेंटेंस वी यूज डू नॉट, और दिस इज द कॉन्ट्रेक्शन फॉर्म ऑफ डू नॉट. सो यू कैन यूज वाई डोंट. सो दिस इज योर हेल्पिंग वर्ब ओवर देयर. सो वाई डज चाइल्ड हैव मैनी टॉयज? बच्चे के पास इतने सारे खिलौने क्यों हैं? वाई, सॉरी, हाउ डज चाइल्ड हैव मैनी टॉयज? कैसे हैं? हाउ डज चाइल्ड हैव मैनी टॉयज? बच्चे के पास इतने सारे खिलौने कैसे हैं? वाई डजेंट माई होम टाउन हैव मैनी स्पोर्ट्स फैसिलिटीज? मेरे होम टाउन में बहुत सारी स्पोर्ट्स फैसिलिटीज क्यों नहीं है? क्यों नहीं? सो यू विल बी यूजिंग दिस डजेंट बिकॉज यू आर यूजिंग दिस माई होम टाउन एज अ सिंगुलर सब्जेक्ट. ओके, वेयर डज माई स्कूल हैव अ बिग प्ले ग्राउंड? मेरे स्कूल में बड़ा प्ले ग्राउंड कहाँ है? नाउ इफ एनी वन इज आस्किंग, सो वेयर डज माई स्कूल, और यू कैन ऑल्सो यूज वेयर डू आई हैव अ बिग प्ले ग्राउंड इन माई स्कूल. ओके, नेक्स्ट वन, वेयर डू वी हैव अ बिग प्ले ग्राउंड इन आर स्कूल? आई गेस यू गॉट दिस वन. वेयर डू, हाउ डज ही हैव नथिंग? उसके पास कैसे क्यों नहीं है? कैसे कैसे नहीं है उसके पास में कुछ भी? हाउ डज ही हैव समथिंग? अब यहाँ पे उसके पास में कुछ क्यों है? हाउ डज ही हैव समथिंग? उसके पास में कुछ क्यों है? नाउ यू आर जस्ट टॉकिंग अबाउट सम पोजेशन ऑफ दैट पर्सन. ओके, उसके पास में वो कैसे है, जो भी है वो कैसे है? सो दीज आर द एग्जाम्पल्स ऑफ योर सिंपल प्रेजेंट.
Now move to your simple past. Again, we have two categories in simple past, category 1 and category 2. So first one is your category 1. So you'll be using this helping verb, these two helping verbs over there, was and were. Or again, you can just see here, these will be your phonic sound, tha, the, thi. So aap kehte ho ki main wahan tha, tha aap use karo. You are not doing any work and you will be not doing any action in these sentences. You are just talking about, आप कहते हो कि प्रेजेंस की ही बात कर रहे हो आप, किसी चीज़ की प्रेजेंस की बात कर रहे हो आप, तो उन सेंटेंस में हम यूज़ करते हैं वॉज वर्ब. सो अगैन यू विल बी यूजिंग दीज हेल्पिंग वर्ब, सो दीज सब्जेक्ट्स विद दिस हेल्पिंग वर्ब वॉज. सो आई वॉज, ही वॉज, शी वॉज, इट वॉज, एनी नेम एंड सिंगुलर. सो यू विल बी यूजिंग वॉज हेल्पिंग वर्ब एंड विद दीज सब्जेक्ट्स विल बी यूजिंग वर हेल्पिंग वर्ब, वी, यू, दे एंड प्लूरल. So these, now move to next one. These are the examples of affirmative sentences. There was a book. वहाँ एक किताब थी. There was a book. Okay. Next one. Ram was a good boy. Ram एक अच्छा लड़का था. So Ram is not doing any action, any work, any verb. कोई action, कोई verb perform नहीं कर रहा है. So now you are just talking about Ram. कि Ram एक अच्छा लड़का था. Next one. He was his friend. वो उसका दोस्त था. Was, okay. I was taller than you. मैं तुमसे लंबा था. I was taller, okay. I was here because of him. मैं उसकी वजह से यहाँ था. I was here. They were with my friend. वो मेरे दोस्त के साथ थे. They were. But here you will be using were. I have just used was in every sentence, but in these sentences. But now you will be using were because you have plural subject. They were with my friend. Next one. We were confident. हम कॉन्फिडेंट थे. अगेन यू विल बी यूजिंग दिस वर्ब. वी वर कॉन्फिडेंट, दे वर कॉन्फिडेंट, चिल्ड्रन वर कॉन्फिडेंट, बिकॉज आप वहाँ पर प्लूरल सब्जेक्ट यूज कर रहे हो. नेक्स्ट, शी वॉज एन इंटेलिजेंट गर्ल. वॉज, यू विल बी यूजिंग दिस वॉज. एन क्यों लगाया मैंने, क्योंकि आप देख सकते हो यहाँ पे दिस इज योर वावल आई इंटेलिजेंट. सो यू आर यूजिंग दिस ई, आई ई की जो फोनिक साउंड आ रही है वहाँ पे. ओके, सो दैट टाइम यूल बी यूजिंग and over there. Next, these are the negative examples. There was no any book. यहाँ कोई किताब नहीं थी. There was no any book. Next one, Ram was not a good boy. Now you need to add not only. See, only not add करना आपको. Ram was not a good boy. Ram एक अच्छा लड़का नहीं था. He was not his friend. वो उसका दोस्त नहीं था. I was not taller than you. You can just see these example. You are, I'm just going to add not here. Okay. I was not here because of him. मैं उसकी वजह से यहाँ नहीं था. They were not with my friend. वे मेरे दोस्त के साथ नहीं थे. We were not confident. हम confident नहीं थे. They were not confident. वे confident नहीं थे. Children were not confident. So now you're using, you're making negative sentence. She was not an intelligent girl. Okay. So these are the examples of negative sentences. Again, interrogative sentence. Was there any book? क्या वहाँ कोई किताब थी? Was there? Was Ram a good boy? क्या राम एक अच्छा लड़का था? Was Ram a good boy? Was he his friend? Was he his friend? So now you're using this was and he. Was I here because of him? क्या मैं यहाँ उसकी वजह से था? Okay. Was I here? I was here. मैं यहाँ था. Was I here? क्या मैं यहाँ था? आपने क्या use करना है हिंदी में sentence में. Next, were they with my friend? क्या वो मेरे दोस्त के साथ थे? Okay. था, थे, थी. आपकी phonic sound रहेगी यहाँ पे. Do remember, you are not doing or we are not performing any action. Were we confident? क्या हम confident थे? Were we confident? Was she an intelligent girl? क्या वो एक intelligent girl थी? था, थे, थी. Okay, next one. Double interrogative or double H family. Which book was here? कौन सी book यहाँ थी? Or you can use what book was here. Either you can use which and, sorry, or you can use what over there. What book was here? Why was Ram a good boy? Ram एक अच्छा लड़का क्यों था? क्यों? अगर आपको नेगेटिव करना होगा इसको, वाई वॉज राम नॉट अ गुड बॉय. राम एक अच्छा लड़का क्यों नहीं था? नॉट. ओके, हाउ वॉज ही नॉट हिज फ्रेंड. सो यहाँ देख सकते हो आप, बट यू नीड टू यूज दिस नॉट आफ्टर योर सब्जेक्ट और यू कैन यूज कॉन्ट्रैक्शन फॉर्म. कॉन्ट्रैक्शन फॉर्म कैसे? वॉजंट यूज कर सकते इसको. ओके, हाउ वॉज ही नॉट हिज फ्रेंड. वो उसका दोस्त कैसे नहीं था? वैन आई वॉज, वैन वॉज आई हियर, वैन was I here? मैं यहाँ कब था? Next, why were they not with my friend? वो मेरे दोस्त के साथ क्यों नहीं थे? क्यों नहीं थे? और why weren't
दे विद माई फ्रेंड. नेक्स्ट, हाउ वर वी नॉट कॉन्फिडेंट, हम कॉन्फिडेंट कैसे नहीं थे. कैसे के लिए आपने यूज़ करना है वहाँ पे हाउ. एंड वट वी डू इन डब्ल्यू एच फैमिली, डब्ल्यू एच फैमिली में क्या होगा, वो जो डब्ल्यू एच फैमिली हिंदी में आपके सेंटेंस, हिंदी के सेंटेंस में मिडल में होगी. वह, यहाँ, क्यों. नाउ दिस, यू आर यूजिंग दिस क्यों वर्ड इन दिस मिडल ऑफ दिस सेंटेंस, ऑफ हिंदी सेंटेंस. बट वेन यू हैव टू मेक दिस सेंटेंस और ट्रांसलेट दिस सेंटेंस इन टू इंग्लिश, यू विल बी यूजिंग दैट डब्ल्यू एच फैमिली इन द स्टार्टिंग ऑफ दिस सेंटेंस. दिस वन, वाई वॉज शी एन इंटेलिजेंट गर्ल, वो एक इंटेलिजेंट गर्ल क्यों थी, वाई वॉज. ओके, सो आफ्टर डब्ल्यू एच फैमिली यूज हेल्पिंग वर्ब. नेक्स्ट वन, सिंपल पास्ट. सो दिस इज द सेकेंड कैटेगरी. सेकेंड कैटेगरी में आपको हैड यूज़ करना है. ओके, आपने पोजेशन की बात करनी है. आई हैड समथिंग इन पास्ट, मेरे पास में कुछ था पास्ट में. नाउ आई एम टॉकिंग अबाउट द पोजेशन ओनली. सो मेरे पास था कुछ. यू कैन सी दिस फोनिक साउंड, ये जो अंत में आपके साउंड में रहेगी लास्ट में सेंटेंस में, पास्ट था. भाई बहन दोस्त आदि थे. आई हैड मैनी फ्रेंड्स, मेरे पास काफ़ी दोस्त थे. यू विल बी यूजिंग हैड हेल्पिंग वर्ब ओवर देयर विद ऑल योर सब्जेक्ट्स, वेदर इट्स योर ही शी इट एम सिंगुलर आई वो यू दे और प्लूरल. सो विल बी यूजिंग हैड हेल्पिंग वर्ब ओनली. यू कैन जस्ट सी दीज एग्जाम्पल्स. अफर्मेटिव, राम हैड अ मोबाइल फोन, राम के पास एक मोबाइल फोन था. वी हैड अर क्लास एट दिस टाइम, हमारी ग्रामर क्लास थी. वी हैड आर ग्रामर क्लास एट दिस टाइम, हमारी इस समय ग्रामर क्लास थी. अब नहीं है. आई एम टॉकिंग अबाउट और वी आर टॉकिंग अबाउट पास्ट टाइम ओनली. आई हैड अ लैपटॉप, मेरे पास एक लैपटॉप था. नाउ आई डोंट हैव अ लैपटॉप, आई डोंट हैव एनी लैपटॉप नाउ. ओके, चाइल्ड हैड मैनी टॉयज, चाइल्ड हैड. सो अगैन यू नीड टू यूज हैड ओवर देयर. माई होम टाउन हैड मैनी स्पोर्ट्स फैसिलिटीज, और यू कैन यूज माई होम टाउन वॉज हैविंग मैनी स्पोर्ट्स फैसिलिटीज़. मेरे होम टाउन में काफ़ी सारी स्पोर्ट्स फैसिलिटीज़ थी. नेक्स्ट, माई स्कूल हैड अ बिग प्ले ग्राउंड, मेरे स्कूल में एक बड़ा प्ले ग्राउंड था. माई स्कूल वॉज हैविंग अ बिग प्ले ग्राउंड, बट वी कैन यूज़ वॉज आई एन जी और वी कैन यूज़ हैड ओवर देर. ओके, नेक्स्ट, वी हैड अ बिग प्ले ग्राउंड इन आर स्कूल, वी हैड. ओके, ही हैड नथिंग, उसके पास कुछ नहीं था. ही हैड नथिंग. नाउ मूव टू योर नेक्स्ट. But now you have, what when you have to make a negative sentence, you will be using did not have, okay, or didn't have. Kuch bache isko didn't have bolte hain. You can just pronounce it. Either you can just pronounce it didn't have or didn't have, whatever you pronounce it. Next one, so these are your subjects. So with these subjects, you will be using didn't have or didn't have. These are the negative examples. We didn't have our grammar class at this time. Hamari grammar class nahi thi. इस समय कोई एक्शन नहीं है, क्लास की बात हो रही है, बस क्लास नहीं थी. आई डिंट हैव अ लैपटॉप, मेरे पास एक लैपटॉप नहीं था. आई डिंट हैव अ लैपटॉप, बट इफ आई टॉक अबाउट माई प्रेजेंट टाइम, आई हैव अ लैपटॉप. सो मैं बोल सकता हूँ कि आई हैव अ लैपटॉप. नाउ आई एम टॉकिंग अबाउट द प्रेजेंट टाइम. माई होम टाउन डिंट हैव मैनी स्पोर्ट्स फैसिलिटीज, मेरे होम टाउन में बहुत सारी स्पोर्ट्स फैसिलिटीज नहीं थी. माई स्कूल डिंट हैव अ बिग प्ले ग्राउंड, नहीं था पास्ट में. But we don't know whether we have that facility in present time or not. अभी नहीं पता है, ठीक है. So but we are talking about the past time only. We didn't have a big playground in our school. हमारे school में एक बड़ा playground नहीं था. Okay. He had nothing. उसके पास कुछ नहीं था. Either you can use he had nothing. This sentence also shows negativity. उसके पास कुछ नहीं था. Or you can also write he didn't have anything. उसके पास कुछ नहीं था. He didn't have anything or he had nothing. नेक्स्ट इंटरोगेटिव सेंटेंस, डिड राम हैव अ मोबाइल फोन, क्या राम के पास एक मोबाइल फोन था. इसमें आपने यूज़ करना, आप पोजेशन की बात कर रहे हो पास्ट में. डिड राम हैव अ मोबाइल फोन, यस, यू विल बी यूजिंग हैव ओवर देयर. डोंट यूज हैज, डिड राम हैज, दैट विल बी रॉन्ग. डिड वी हैव आर ग्रामर क्लास एट दिस टाइम, क्या हमारी ग्रामर क्लास थी इस समय. इफ़ यू आर आस्किंग एनी वन, आप किसी से पूछ रहे हो, सो डिड वी हैव. नेक्स्ट वन, डिड आई हैव अ लैपटॉप, क्या मेरे पास में एक लैपटॉप था. Did child have many toys? क्या बच्चे के पास में काफ़ी सारे खिलौने थे, था, थे, थी. Did my hometown have many sports facilities? क्या मेरे hometown में बहुत सारी sports facilities थी आएगा वहाँ पर. Did my school have a big playground? क्या मेरे school में एक बड़ा playground था. Did we have a big playground in our school? Now you are using we here just after your helping verb. Okay? So you need to use helping verb in the starting of this sentence when you have to make interrogative sentences. Okay,
डिड ही हैव नथिंग, डिड ही हैव नथिंग, क्या उसके पास कुछ नहीं था, डिड ही हैव नथिंग, और प्रेजेंट में बात करनी है आपने, डज ही हैव एनीथिंग, क्या उसके पास में कुछ है, नाउ दिस इज एग्जाम्पल फॉर प्रेजेंट, डज ही हैव एनीथिंग, क्या उसके पास में कुछ है, और पास्ट में डिड ही हैव नथिंग, क्या उसके पास कुछ नहीं था, और डिड ही हैव एनीथिंग, क्या उसके पास कुछ नहीं था, ठीक है, सो कुछ था, सॉरी, डिड ही हैव एनीथिंग, क्या उसके पास कुछ था, नेक्स्ट वन डबल एच फैमिली, सो नाउ यू कैन सी दीज एग्जाम्पल्स, वाई डिड राम नॉट हैव अ मोबाइल फोन, राम के पास मोबाइल फोन क्यों नहीं था, और यू कैन यूज वाई डिडंट राम हैव अ मोबाइल फोन, राम के पास मोबाइल फोन क्यों नहीं था, वॉट टाइम डिड यू हैव आर ग्रामर क्लास, किस समय थी, इन पास्ट, नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट द पास्ट टाइम, सो वॉट टाइम डिड वी हैव आर ग्रामर क्लास, ओके, वाई डिडंट आई हैव अ लैपटॉप, मेरे पास लैपटॉप क्यों नहीं था, और वाई डिड आई हैव, सॉरी, वाई डिड आई नॉट हैव अ लैपटॉप, आई नॉट, विल बी यूजिंग आई नॉट एट दैट टाइम, वाई डिडंट माई होम टाउन हैव मैनी स्पोर्ट्स फैसिलिटीज, मेरे होम टाउन में काफ़ी सारी स्पोर्ट्स फैसिलिटीज क्यों नहीं थी, वाई डिडंट, वे डिड माई स्कूल हैव अ बिग प्ले ग्राउंड, कहाँ था मेरे स्कूल में बड़ा प्ले ग्राउंड, वे डिड, सो इफ यू नीड टू यूज, और इफ यू आर यूजिंग डब्ल्यू एच फैमिली इन योर हिंदी सेंटेंस, देन दिस डब्ल्यू एच फैमिली शुड बी यूज इन द स्टार्टिंग ऑफ दिस सेंटेंस, देन आफ्टर दीज डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड्स विल बी फॉलोड बाई योर हेल्पिंग वर्ब, डिड, पास्ट में आपकी डिड लगती है, नाउ मूव टू योर नेक्स्ट, येस, सिंपल फ्यूचर, सो अगेन वी हैव टू कैटेगरीज, दिस कैटेगरी वन, कैटेगरी टू, दिस इज योर फर्स्ट कैटेगरी, सो यू विल बी यूजिंग दिस हेल्पिंग वर्ब, विल बी, आपकी हेल्पिंग वर्ब होगी विल बी, और होगा ही आपकी फोनिक साउंड आएगी वहाँ पर, होगा, मैं वहाँ पे, वो वहाँ पे होगा, मैं वहाँ पे होऊंगा, तो अपने लिए तो आप कुछ ऐसे बोलते हो, मैं वहाँ पे होऊंगा, ठीक है, सो नाउ यू विल बी यूजिंग विद दीज सब्जेक्ट्स, यू विल बी यूजिंग विल बी ओनली, ओके, सो योर हेल्पिंग वर्ब विल बी ओनली, ये विल बी ही होगी वहाँ पे, होगी, ठीक है, नेक्स्ट वन, तो दीज आर द एग्जाम्पल्स, राम विल बी देयर एट 10 o'clock, राम वहाँ होगा, राम विल नॉट, राम इज नॉट गोइंग टू परफॉर्म एनी एक्शन, और राम विल नॉट डू एनी एक्शन, राम कोई एक्शन नहीं करेगा, बट वी आर टॉकिंग अबाउट द प्रेजेंस ऑफ राम, हम राम की प्रेजेंस की बात कर रहे हैं, राम वहाँ पे होगा 10 बजे, विल बी होगा, आपकी साउंड रहेगी वहाँ पे, वी विल बी देयर, हम वहाँ होंगे इन द ग्रामर क्लास, ग्रामर क्लास में, ओके, हम वहाँ पे होंगे ग्रामर क्लास में, सो वी विल बी होंगे, डैड विल बी इन द ऑफिस, डैड विल बी इन द ऑफिस, फादर डैड ऑफिस में होंगे, डैड विल बी देयर, अब देर भी यूज़ कर दो, डैड विल बी देयर इन द ऑफिस, और डैड विल बी इन द ऑफिस, ही विल नॉट बी देयर एट दैट टाइम, वो वहाँ पे नहीं होगा, नाउ इफ यू हैव टू मेक नेगेटिव सेंटेंस देन यू विल बी यूजिंग विल नॉट बी, एंड दिस नॉट शुड बी यूज बिटवीन योर विल एंड बी, सो ही विल नॉट, और यू कैन से ही वॉन्ट बी देयर एट दैट टाइम, वो उस समय वहाँ नहीं होगा, नेक्स्ट विल ही बी देयर, विल ही बी देयर, सो नाउ क्या वो वहाँ होगा, नाउ वी आर यूजिंग दैट क्या वर्ड, क्या जो हिंदी का वर्ड है इन दी स्टार्टिंग ऑफ द हिंदी सेंटेंस, क्या वो वहाँ होगा, सो विल विल बी यूज इन द स्टार्टिंग ऑफ योर सेंटेंस, विल स्टार्टिंग में यूज होगा, विल ही बी देयर, ओके, वॉन्ट ही बी देयर, क्या वो वहाँ नहीं होगा, नाउ वी हैव नेगेटिव और इंटरोगेटिव सेंटेंस, सो इसमें नेगेटिव और इंटरोगेटिव, नाउ दिस इज योर नेगेटिव इंटरोगेटिव सेंटेंस, वॉन्ट ही बी देयर, क्या वो वहाँ नहीं होगा, और यू कैन यूज विल ही नॉट बी देयर, क्या वो वहाँ नहीं होगा, सो दैट टाइम यू विल बी यूजिंग दिस विल हेल्पिंग वर्ब इन द स्टार्टिंग और नॉट जस्ट आफ्टर योर सब्जेक्ट, आपको हमेशा याद रखना पूरी इंग्लिश में क्या होता है, पूरी इंग्लिश में वैन वी हैव टू मेक इंटरोगेटिव सेंटेंस विद क्या सेंटेंस, क्या के जो क्या वर्ड के साथ में, सॉरी क्या वर्ड के साथ में, इफ यू हैव टू मेक एनी सेंटेंस वी यूज हेल्पिंग वर्ब इन द स्टार्टिंग ऑफ द सेंटेंस, और अगर हमें कोई हेल्पिंग वर्ब के साथ में अगर डब्ल्यू एच फैमिली ऐड करनी है तो डब्ल्यू एच फैमिली हमेशा स्टार्टिंग में यूज होती है, तो इन्हीं सेंटेंसेस के आगे आप डब्ल्यू एच फैमिली यूज, इन्हीं वर्ड्स के आगे आप डब्ल्यू एच फैमिली लगाओगे, विल के आगे आपका वैन वाई वेयर यूज होगा, इस विल के आगे यूज होगा, इफ यू हैव टू मेक दिस सेंटेंस इन टू इंटरोगेटिव सेंटेंस देन यू विल बी यूजिंग डब्ल्यू एच फैमिली इन द स्टार्टिंग ऑफ द सेंटेंस, नाउ यू कैन सी इन दिस एग्जाम्पल वाई विल ही नॉट बी देयर, वो वहाँ क्यों नहीं होगा, क्यों, सो हियर विल ही नॉट बी देयर और वॉन्ट ही बी देयर, क्या वो वहाँ नहीं होगा, क्या अगर इसके आगे आप वाई लगा दो, वाई वॉन्ट ही बी देयर, इसकी हिंदी बनेगी क्या, वो वहाँ क्यों नहीं होगा, वो वहाँ क्यों नहीं होगा, ओके,
आई गेस यू मस्ट हैव गॉट इट. नेक्स्ट सेकेंड कैटेगरी, दिस इज योर सेकेंड कैटेगरी. नाउ यू विल बी टॉकिंग अबाउट द पोजेशन इन फ्यूचर. आप पोजेशन की बात करोगे, पोजेशन मतलब आप अधिकार की बात करोगे. सो इन फ्यूचर वी हैव विल बी यूजिंग दिस विल हैव ओवर देयर. ओके, आई एम नॉट और वी आर नॉट परफॉर्मिंग एनी एक्शन हियर इन दिस सेंटेंस, बट वी आर टॉकिंग अबाउट द पोजेशन. सो यू विल बी यूजिंग विल हैव विद ऑल योर सब्जेक्ट्स, वेदर इट्स योर आई ही शी इट नेम सिंगुलर वी यू दे और प्लूरल. सो यू विल बी यूजिंग विल हैव ओवर देयर. सो दीज आर दिस सम सेंटेंसेस. अफर्मेटिव सेंटेंस, नो इट्स योर लाइक आई हैव जस्ट written all the sentences here. It's not affirmative sentences. Okay, this is the mistake, I'm sorry for that. Ram will have a mobile phone. Now Ram ke paas ek mobile phone hoga. Ram will not do any action, Ram will not do any work, Ram koi kaam nahi karega. But we are talking about the possession of mobile phone, that will be with Ram. Ram ke paas hoga. Okay, Ram will have a mobile phone, Ram ke paas ek mobile phone hoga. We will have our grammar class at 10 o'clock. हमारी grammar class होगी, होगा, होगी ही sound रहेगी आपकी वहाँ पर. We will have our grammar class at 10 o'clock. 10 बजे हमारी grammar class होगी. I will not have a laptop. मेरे पास में एक laptop नहीं होगा. और I won't have a laptop. Will not की contraction form want होती है. Want, WON apostrophe T. So I won't have a laptop. Next one, my hometown won't have many sports facilities. मेरे hometown में बहुत सारी sports facilities नहीं होंगी. I am talking about फ्यूचर टेंस ओनली. ओके, विल माई स्कूल हैव अ बिग प्ले ग्राउंड. क्या मेरे स्कूल में एक बहुत, क्या मेरे स्कूल में एक बहुत बड़ा प्ले ग्राउंड होगा. नाउ यू आर यूजिंग दिस क्या वर्ड. सो यू देन यू विल बी यूजिंग दिस विल हेल्पिंग अप इन द स्टार्टिंग. अगर इसके आगे आपने वाई लगा दिया या डब्ल्यू असेंबली लगा दी कोई भी, तो आपका वो डब्ल्यू असेंबली हिंदी में चला जाएगा, हिंदी के लास्ट में, हिंदी के सेंटेंस में मिडल में चला जाएगा. वाई विल वी नॉट हैव अ बिग प्ले ग्राउंड इन अ स्कूल, और वाई वॉन्ट We have a big playground in our school. क्यों नहीं होगा हमारे स्कूल में एक बड़ा प्ले ग्राउंड. ही विल हैव नथिंग, उसके पास कुछ नहीं होगा. ही विल हैव नथिंग. ही विल हैव एनीथिंग, उसके पास कुछ होगा. ही विल हैव समथिंग, उसके पास कुछ होगा. ही विल नॉट हैव एनीथिंग, और यू कैन यूज ही विल नॉट हैव एनीथिंग, उसके पास कुछ नहीं होगा. सो दीज आर दी हेल्पिंग वर्ब, और लाइक दिस हेल्पिंग वर्ब विल बी यूजिंग, एंड दीज आर दी सेंटेंसेज ऑफ योर सेकेंड कैटेगरी. So this is your second category, you'll be using will have. Okay, I think you have got all the uses of your simple sentences. So these were your like simple past, sorry, simple present, simple past and simple future. We have two categories. एक तो हम बात करते हैं किसी की प्रेजेंस की, और दूसरे में हम बात करते हैं किसी पोजेशन की. So we use these sentences at that time. We are not performing any action. So when we are not performing any action, we use these helping verb. And when we have to use negative sentence, we use helping verb and not over there to make these sentences. So I think you got it. So thank you so much class for watching me live. And if you have any doubt, any query, you can just comment me over there. Okay. Or if you want to join us, these are the information given on the screen. You can just contact us. This is our like email website, or this is our email address. So if you can just contact us by just using these details. Thank you so much.